इसे क्या हुआ? ये इतना हाफ क्यों रहा है? तुम मुझे ढूंढ रहे थे क्या? हाँ? कुछ बोलते क्यों नहीं? तुमने सुना नहीं क्या? कुछ तो बोलो। मेरी बात सुनो मिजुहारा, पहले ही सॉरी कह देता। मुझे पता है मैं जो करने वाला हूँ वो सही नहीं है, मगर प्लीज मुझे बस 1 मिनट दो। मिजुहारा, बस वहीं पर रुक जाओ। मेरी बात अभी पूरी नहीं हुई। I'm sorry.